আপনি চিন্তা করতে পারেন যে এমন সিদ্ধান্তের জন্য মোদিকে আহ্বান করা হচ্ছে। বাংলাদেশে ভারতীয় সেনাবাহিনী ঢোকার মতন স্পর্ধা দেখাচ্ছে। यहाँ जी मोदी को मीटिंग के लिए बुलाया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी इस चीज़ को देख के बकायदा मीटिंग्स अरेंज करें और उस पर बातचीत करें कि इंडिया की जो फ़ौज है उसको बांग्लादेश के अंदर दाखिल करना है। इंडिया की आर्मी बांग्लादेश के अंदर एक दफ़ा फिर एंटर होना चाहती है, जिस तरह 1971 के टाइम पे इंडिया ने फ़ायदा उठाया और बांग्लादेश के अंदर एंटर हो गए और बांग्लादेश पे हमेशा के लिए ये एहसान चढ़ाया जाता रहा कि इंडिया ने बांग्लादेश की मदद की है और बांग्लादेश के साथ इस फाइट में बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं। अब यहाँ पे अब इंडिया की जो फौज है वो बांग्लादेश में क्यों एंटर होना चाहती है, साथ ही यहाँ पे गोदी मीडिया बांग्लादेश के खिलाफ जो प्रोपोगंडा फैला रहा है, बहुत अहम किस्म की रिपोर्ट अभी आप लोगों से शेयर करेंगे। वीडियो आप लोगों ने आखिर तक देखनी है। वीडियो देखने से पहले चैनल पर न्यू है तो चैनल को लास्ट में सब्सक्राइब और वीडियो को लास्ट में लाइक करें। चलते हैं, देखते हैं वीडियो। आपने चिंता करते पारें जे एमोन सिद्धांतेर जन्नो मोदी के आह्वान करा होच्छे। बांग्लादेशे भारतीय सेनाबाहिनी ढोकार मतन स्पर्धा देखाच्छे। आमी बार बार बोली भारतीय जनगणेर साथे बांग्लादेशेर जनगणेर बंधुत्व आछे छिल थाकबे, किन्तु এই মন্ত্রিসভার কিছু অতিরঞ্জিত কর্মকাণ্ড, একটা স্বাধীন সার্বভৌম দেশের ব্যাপারে যখন এই ধরনের মন্তব্য করে সোশ্যাল মিডিয়া প্ল্যাটফর্মে কোন ভাষায় যে আমি তারে গালি দিব, পাঁচটা ভাষা জানি, তবে আপাতত এটা সোশ্যাল মিডিয়া প্ল্যাটফর্ম দিতে পারতেছি না। কমেন্টে আপনারা চাইলে দিতে পারেন। ঘটনা কি দেখেন, একটা পরিকল্পিত একটা অস্থিতিশীল পরিবেশ তৈরির চেষ্টা চলছে ভারতের কিছু গণমাধ্যম এবং তাদের রাজ্য সরকারের। আর এই বিষয়টা নিয়ে পশ্চিমবঙ্গে বিবিসি, আপনার তারপর হচ্ছে ডয়চে ভেলে, তাদের প্রতিবেদনগুলো দেখেন, এগুলো তো আর বাংলাদেশের গণমাধ্যম না। সেখানে কিন্তু স্পষ্ট বলে দিছে যে এখানে অর্ধেকগুলোই হচ্ছে গুজব, আর যেই কয়েকটা ঘটনা ঘটেছে দুই একটা ঘটনার বাহিরে বাকিগুলা রাজনৈতিক পয়েন্ট অফ ভিউতেই ঘটেছে। কিন্তু এখন আপনি দেখেন বাংলাদেশে উত্তাল রাজনৈতিক পরিস্থিতিতে হিন্দু ভাইদেরকে আক্রমণের শিকার করা হচ্ছে এমন আশঙ্কার কথা জানিয়ে ভারতের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীকে সামরিক পদক্ষেপ, বাংলাদেশের বিরুদ্ধে সামরিক পদক্ষেপ নেওয়ার আহ্বান জানিয়েছে ভারতের কর্ণাটক রাজ্যের কংগ্রেস বিধায়ক রিজওয়ান আরশাদ। তার সাহস কত বড় ভাই! আমি এইবার আমাদের বাংলাদেশের সরকারের এটা নিয়ে কি রিয়াকশন হয়, আগে সরকার থাকলে আমাদের যেই সরকার ছিল আওয়ামী লীগ সরকার, তো আমার দল এটা নিয়ে এত বেশি কথা বলে নাই, কখনোই এরকম বলতো না, কিন্তু রাইট নাও আমরা আশা করি ইউনুস সাহেবের যে সরকার আছেন সেটা এটার প্রতিবাদ করবে কড়াভাবে। আর এই খবর কি, আমি ফাও খবর দিচ্ছি না, দ্য ইকোনমিস্ট টাইমসের এক প্রতিবেদনে এমনটাই উঠে এসেছে। কংগ্রেসের বিধায়ক রিজওয়ান আরশাদ কর্ণাটকের শিবাজীনগরের প্রতিনিধিত্ব করে, মোদীকে দেওয়া এক চিঠিতে লিখেছে বাংলাদেশের চলমান রাজনৈতিক অস্থিরতা এবং সেখানে হিন্দুদের উপর নৃশংসতার কথা তুলে ধরে সামাজিক যোগাযোগ মাধ্যমে প্রচারিত বিভিন্ন প্রতিবেদন এবং ভিডিও দেখে গভীরভাবে ব্যথিত ভারতের একজন উদ্বিগ্ন নাবিক হিসাবে, সরি নাগরিক হিসাবে আমি আপনাকে লিখছি। এখন দেখেন এই যে অশিক্ষিত মন্ত্রী, বেশিরভাগ বাংলাদেশ ভারত এখানে এরা নামে শিক্ষিত কাজে অশিক্ষিত, প্রযুক্তির খেলাটা বোঝে না। আরে ভারতের গণমাধ্যম বলতেছে বেটা যে এগুলা বেশিরভাগই হচ্ছে ভুয়া, পুরানা ঘটনা, নানান ঘটনাকে জোড়া তালি দিয়ে এগুলা বাংলাদেশে দেখানো হচ্ছে। কিন্তু আমার এলাকায় তো আমি একটা হিন্দুর বাড়িতে আক্রমণ শুনে, আপনার এলাকায় আপনি শুনছেন দুই একটা যেগুলো করছে বিচ্ছিন্ন, কিন্তু বেশিরভাগ সময় পলিটিক্যাল ক্যারেক্টার পিড়াপিড়ি হয়েছে। এখন সে বলতেছে যে ভারত এবং বাংলাদেশের মধ্যে ঐতিহাসিক এবং সাংস্কৃতিক সম্পর্কের পরিপ্রেক্ষিতে এই প্রতিবেদনগুলো সত্য হলে তা মোকাবেলায় একটি সক্রিয় অবস্থান গ্রহণ করা অপরিহার্য, আর বাংলাদেশে হিন্দু সম্প্রদায়ের অধিকার এবং মর্যাদা রক্ষার জন্য অবিলম্বে নতুন অন্তর্বর্তীকালীন সরকারের সঙ্গেও জড়িত হতে মোদীকে পরামর্শ দিচ্ছেন। এটা তুই ভালো দিছস, আমার দেশের জনগণের সাথে কি হবে সেটা আমরা বুঝবো, তোমাদের দেশে যারা মুসলমান বসবাস করে তাদের সাথে তোমরা কি করছো। তবে আমি এই কম্প্যারিজমে যেতে চাই না, আমার রাষ্ট্র নিয়া আমার দেশ নিয়া এ ধরনের পাকনা পাকনা কথা মারাইলে সরিয়ে লাল করে দেওয়া উচিত তোমাদেরকে, মারি গোমূত্র খেতে খেতে, হ্যাঁ মাথার ব্রেন যেটা সেটা ঝুলা ঝুলা হয়ে গেছে। এটা তীব্র ভাষায়, কড়া ভাষায় এটার প্রতিবাদ জানানো উচিত যে ভারতের এই সাহসটা কিভাবে হয় বাংলাদেশে এরা
সামরিক হস্তক্ষেপ করার আগিলা দিন নাইরে নাতি খাবলায় খাবলায় চিনি খাইতি। কারণ আমি তোমারে বলি, এই সামরিক হস্তক্ষেপ বাদ দিয়া তোমরা লোটা বদনা কিনো, স্যানিটেশনে হাত দাও। এখনো মানুষ জঙ্গলে গিয়ে হাগে তোমাদের দেশে অনেক জায়গায়, সেদিকে তোমরা নজর দাও। একটা দেশের সরকার পরিবর্তন হলে, তোমার দেশের সরকার পরিবর্তন হলে তোমাদের দেশে কি হয়, এটা বিশ্বজুড়া ভারত বাংলাদেশ পাকিস্তান শ্রীলঙ্কা এগুলো আমাদের কমন চিত্র। আর এইবার যেটা হয়েছে, অতিরিক্ত গুজব ছড়াইছে ভারতের মিডিয়াগুলা উদ্দেশ্য প্রণোদিতভাবে। আর সোশ্যাল মিডিয়া প্ল্যাটফর্মটা সবাই বোঝেও না ব্যবহারটা, বুঝা হোক না বুঝা হোক, অনেকে কিন্তু এগুলোর মধ্যে আপনার গা ভাসাই দিছে। পরবর্তীতে আমরা দেখলাম যে আস্তে আস্তে মানুষের যেই চিন্তাভাবনার জায়গাটা বা সচেতনতার জায়গাটা, সেটাই কিন্তু চলে আসছে যে না ঠিক আছে আসলে সত্য কোনটা মিথ্যা কোনটা। তা আমার মনে হয় আমাদের সরকারের উচিত শক্তভাবে এটার কড়া প্রতিবাদ জানানো যে বাংলাদেশের সাথে তোমরা এই ধরনের কথা বলতে পারো না। দেখা যাক যে আমাদের সরকার পররাষ্ট্র মন্ত্রণালয় এটার রিয়াকশনটা কিভাবে দেয়। जी ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है, यहाँ जी कांग्रेस के एमपी रिजवान अरशद, इन्होंने इसकी बात की, इन्होंने जी मोदी को खत लिख डाला है और इन्होंने कहा है कि फौरी तौर पे जो मीटिंग है वो अरेंज करें और एक मीटिंग जो है बुलाएं जिसमें हम ये फैसला करेंगे कि जो इंडिया की फौज है वो बांग्लादेश में किस तरह एंटर होगी और कौन कौन सी चीज़ें हैं अब इंडिया को करनी है बांग्लादेश के खिलाफ। और यहाँ पे इन्होंने बात की है कि हिंदू के साथ जो सलूक हो रहा है बांग्लादेश में उसको लेके हमें फौरी एक्शन लेना होगा। यहाँ पे हमेशा से ही इंडिया को बस एक बहाना चाहिए होता है और वो बांग्लादेश में एंटर होने की कोशिश करता है। इससे पहले भी एक दफ़ा इंडिया बांग्लादेश के अंदर एंटर हो गया है, लेकिन अब यहाँ पर चीज़ें बहुत मुख्तलिफ हैं। बांग्लादेश के पास एक ताकतवर फ़ौज है, बांग्लादेश के पास एक ताकतवर एयरफोर्स है, नेवी है, तो बांग्लादेश में एंटर होना इंडिया के लिए ऐसे पॉसिबल नहीं है। लेकिन यहाँ पे स्टिल अगर बांग्लादेश की जो आर्मी है, बांग्लादेश के जो इंडिया की आर्मी है वो बांग्लादेश के अंदर एंटर होने की कोशिश करती है तो बांग्लादेश की क्या स्ट्रेटजी होगी। अब यहाँ पे इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा वावेला हो रहा है और हर कोई इस चीज़ पर जो है बात कर रहा है कि आखिर इंडिया की जुर्रत कैसे हुई है कि वो बांग्लादेश में एंट्री की बात कर रहे हैं। अब यहाँ इन्होंने बहुत सही बात की है कि जो लोग बांग्लादेश में हिंदुओं की बहुत ज़्यादा फिक्र कर रहे हैं वो इंडिया में मौजूद मुसलमानों की अगर फिक्र करें तो उनके बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। अब ये जो बंदा है अरशद, ये भी एक मुस्लिम ही लग रहा है नाम से, तो इसने ये जो चीज़ है की है, वेल मुसलमानों के साथ कितना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता है इंडिया के अंदर, लाइक आप आसानी से घर नहीं ले सकते, आप उन एरियाज़ में घर नहीं ले सकते जहाँ पर बड़ी तादाद में हिंदूज रहते हैं। इतना ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता है कि सोसाइटीज़ ने पहले से ही लिखा होता है कि यहाँ पे किसी मुसलमान की एंट्री जो है वो अलाउड नहीं है। कोई अगर मुस्लिम चला जाता है इन सोसाइटीज़ में और गलती से चला जाता है तो उसका जीना दोबर कर दिया जाता है। तो इंडिया में ऐसी चीज़ें हैं कि लाइक अगर उन पर बात करें तो वो बातें ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन स्टिल इंडिया के बहुत से लोग जो हैं बांग्लादेश में मौजूद हिंदूज की सेफ्टी को लेके बहुत ज़्यादा प्रचार कर रहे हैं कि बांग्लादेश में जी हिंदू सेफ नहीं है। हालांकि ऑलरेडी मोहम्मद यूनस की जानिब से ये कहा गया है कि वो इस्तीफ़ा दे देंगे अगर माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट करने में वो फेल हो गए। ये एक बहुत बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। साथ ही लाइक मोदी की बात करें तो मोदी में इतने गट्स नहीं है, मोदी में इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं है कि वो इंडिया के मुस्लिम्स के लिए ये बात कर सकें कि मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा कि अगर मैं इंडिया की माइनॉरिटीज़ की हिफाजत ना कर सकूं। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है बांग्लादेश और इंडिया के दरमियान। वेल जहाँ पर कॉन्टीन्यूसली बांग्लादेश के ख़िलाफ़ जो प्रोपोगंडा मुहिम चलाई जा रही है इंडियन मीडिया चैनल्स की जानिब से, गोदी मीडिया की जानिब से, जिनको हर साल बड़ी मकदार में जो पैसा है वो खिलाया जाता है, जिसके बाद वो हर वो काम करते हैं जो कि बांग्लादेश के ख़िलाफ़ होता है। बांग्लादेश लाइक कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें उनका अपना मुफाद हो वो किसी को बदनाम करने में देर नहीं करते। यही वजह है कि एक दफ़ा फिर बांग्लादेश को उठा के बहुत ज़्यादा प्रोपोगंडा लाया जा रहा है
और ये शो करने की कोशिश की जा रही है कि हिंदूज बांग्लादेश में सेफ नहीं है, जबकि यहाँ पे इंडिया की रिपोर्ट्स को देखा जाए तो बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिनसे आपको साफ पता चलता है कि ये इंसिडेंट इधर का नहीं था, बांग्लादेश का इंसिडेंट ये हिंदू से रिलेटेड नहीं था, ये इंसिडेंट कोई और था, लेकिन इंडियन मीडिया ने प्रोपोगेट किया इसको, प्रोपोगंडा किया और इसको हिंदू मुस्लिम की लड़ाई के साथ कनेक्ट कर दिया। वेल, यहाँ पे एक नहीं बहुत सारे मिसालें हैं, एवरीडे गोदी मीडिया को एक्सपोज किया जाता है बट स्टिल गोदी मीडिया प्रोपोगंडा फैलाने से बाज नहीं आ रहा। अब लेट्स सी आगे क्या होता है। आप लोग क्या कहेंगे सवाल से, आप लोगों का क्या कहना, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लास्ट में बताएं कमेंट सेक्शन में, वीडियो को लास्ट में लाइक और शेयर करें, इतना ख्याल रखें अपने इस चैनल का भी। आई विल सी यू टेल देम, टेक केयर, बाय।